तो आज का हमारा टॉपिक है ब्रेक शू। हम अपनी गाड़ी की ब्रेकिंग को कैसे एकदम बेहतर रख सकते हैं। अगर हमारी गाड़ी ड्रम ब्रेकिंग वाली है तो अपने ब्रेक शू को कैसे लॉन्ग टाइम तक चला सकते हैं। कैसे अपने ब्रेक शू को यह हम वेरीफाई कर ले कि हमारी ब्रेक शू ख़राब है। अगर हमारी ब्रेकिंग बहुत हार्ड लग रही है या स्लिप कर रही है, बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर रही है, तो वो किस कारण आवाज़ करती है और किस कारण जो हमारे ब्रेक शू की लेदर है वो कट जाती है, जिस कारण हमारी गाड़ी में ब्रेकिंग की प्रॉब्लम आती है। तो ब्रेक शू से रिलेटेड सभी टॉपिक को इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप क्लियर करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट के अपना टॉपिक करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ब्रेक शू होते क्या है। तो अगर आपकी गाड़ी ड्रम ब्रेकिंग सिस्टम वाली है तो ड्रम ब्रेकिंग के अंदर या ड्रम के अंदर जो पार्ट्स इंस्टॉल किया जाता है उसे कहते हैं ब्रेक। जो कि अगर हमारी गाड़ी मूव कर रही है और हम ब्रेक लीवर प्रेस करते हैं तो ब्रेक शू खुल जाता है, जिस कारण हमारी व्हील रुक जाती है। और ब्रेक शू एक मेटल का पार्ट होता है जिसके ऊपर लेदर की लेयर चढ़ाई जाती है, जो कि व्हील को स्टॉप करने में काफ़ी हेल्प करती है। तो ये तो था ब्रेक शू आखिर होते क्या। आप ये जान लेते हैं कि ब्रेक शू किस कारण ख़राब होते हैं। तो कई राइडर्स हमारे ऐसे होते हैं जो कि कंटिन्यूसली ब्रेक की लीवर को दबाए रखते हैं और ड्राइविंग करते जाते हैं, जिस कारण हाफ ब्रेक दबाने के कारण ड्रम के अंदर ब्रेक शू घिसते चले जाते हैं और हमारी ब्रेकिंग की प्रॉब्लम आती है और ब्रेक शू जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। और इसी में हमारा ब्रोक कैम, जो हमारी ड्रम ब्रेकिंग का कैम है, अगर ये जाम हो जाए तो भी हमारे ब्रेक शू जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। क्योंकि अगर हम उस समय एक बार हमने लीवर प्रेस करी और कैम दब गया और दोबारा हमने लीवर हटा दिया वहाँ से हाथ, लेकिन जो कैम है वो जाम हो जाने के कारण वापस बैक नहीं गई और ब्रेक लगी रह गई, जिस कारण ड्रम के अंदर हीटिंग और ब्रेक शू ख़त्म होने की प्रॉब्लम आएगी, जिस कारण हमारी ब्रेक शू जल्दी जल्दी ख़त्म होगा। और जो हमारा अगला पॉइंट है वो ड्रम, अगर हमारा ड्रम कट गया है या ड्रम के अंदर लाइनिंग आ गया तो भी हमारी ये जल्दी जल्दी ब्रेक शू को ख़राब करेगा। और इसी में अगर हमारा अगला पॉइंट है जो ब्रेक शू की दो स्प्रिंगें होती है, अगर स्प्रिंगें ये ड्रम के अंदर टूट जाए तो ये ड्रम के साथ साथ ब्रेक शू को भी काट देगी, जिस कारण भी हमारी ब्रेक शू और ड्रम दोनों को डैमेज पहुंच सकता है। अब ये बात कर लेते हैं कि हम अपने ब्रेक शू को कैसे सेव कर सकते हैं या कैसे लॉन्ग टाइम तक चला सकते हैं। तो सबसे पहला टॉपिक यह है कि अपनी जो व्हीकल है इसको ब्रेक लीवर प्रेस करके ना ड्राइव करें, और जो आपके कैम है इसके अंदर प्रॉपर ऑयलिंग ग्रीसिंग करते रहे ताकि कोई भी तार या कैम आपका जाम ना हो, जिस कारण आपके ब्रेक शू दबे रहे और ब्रेक की लेदर घिसते चले जाए। और ये वेरीफाई कर ले कि जो आपके ड्रम है ये कटा हुआ तो नहीं है या इसके अंदर लाइनिंग तो नहीं आ रही है, इस कारण भी आपकी जो ब्रेकिंग है वो बहुत ही ज़्यादा बेकार हो सकती है। अभी बात कर लेते हैं हमारी जो व्हीकल है इसके अंदर कौन सी कंपनी की जो ब्रेक शू है ये बेस्ट है। जैसे आपके पास अगर हीरो मैस्ट्रो है तो आपके लिए हीरो कंपनी का बेस्ट है। अगर आपके पास जुपिटर है तो टीवीएस कंपनी के ब्रेक शू बेस्ट है। अगर आपके पास एक्टिवा है तो होंडा कंपनी के बेस्ट है। यानी कहने का मतलब ये है जोन सी कंपनी की आपकी गाड़ी अपनी जो व्हीकल है उसमें जेन्युइन ही पार्ट्स को डलवाए, क्योंकि वही लॉन्ग टाइम तक चल पाता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।